Uh, मेरा नाम डॉक्टर गणेश विठल भाई बारैया है मैं भावनगर जिले के तलाजा तालुका के गोरखी गांव से बिलोंग करता हूँ एमबीबीएस में एडमिशन के लिए अप्लाई किया तो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने मुझे मेरी डिसेबिलिटी की वजह से रिजेक्ट किया गया उस टाइम में खूब बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट हुआ और मैंने ये रिजेक्शन की बात मेरे प्रिंसिपल नीलकंठ विद्यापीठ तलाजा के प्रिंसिपल डॉक्टर दलपत भाई कातरिया और रवत सिंह सरवैया से की तो उन्होंने ये बोला कि हमने तुझे एक डॉक्टर बनने का सपना दिखाया है तो हम उनको पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे इसलिए हम गुजरात हाईकोर्ट में केस दाखिल कर रहे हैं तो गुजरात उन्होंने गुजरात हाईकोर्ट में केस दाखिल किया दो मंथ के बाद गुजरात हाईकोर्ट में हम केस हार गए फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में केस दाखिल करने का डिसीजन लिया और सुप्रीम कोर्ट में केस दाखिल किया चार मंथ चार महीने के टाइम में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया बाईस अक्टूबर ओक्तुब, दो हज़ार को कि आपको एम में एडमिशन मिल सकता है और उसकी आपकी डिसेबिलिटी की वजह से आपको कोई रोक नहीं सकता और तब तक मेडिकल की एडमिशन की प्रोसेस कंप्लीट हो गई थी 2018 में तो सुप्रीम कोर्ट ने यह जजमेंट दिया कि आपको 2019 में नीट की एग्जाम दिए बगैर एम बी बी एस में एडमिशन मिलेगा इसलिए आपके आप, आपके लिए दो हजार उन्नीस में एक सीट रिजर्व रहेगी तो मैंने फर्स्ट अगस्त दो हजार उन्नीस को गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज भावनगर में एम बी बी एस में एडमिशन लिया और ऐसे मेरे एम बी बी एस की जर्नी स्टार्ट हुई